हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि आप चाय से जुकाम, खांसी, सिर दर्द कैसे भगा सकते हैं। अगर काढ़ा सभी को नहीं पसंद आता है, बहुत कड़वा होता है, लेकिन इस तरह आप चाय बनाएंगे, स्वाद भी होगा और अपना जुकाम, खांसी, सिर दर्द भी ठीक हो जाएगा। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी सभी मजेदार रेसिपीज आप तक पहुंचती रहे। गैस पे जिसमें हम चाय बनाएंगे ना, वो बर्तन रखेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करते हैं। अब हम इसमें चाय पत्ती और चीनी ऐड करेंगे। अगर ज्यादा आप कड़क चाय पसंद करते हो तो ज्यादा चाय पत्ती डाल दीजिएगा। 2 चम्मच चीनी। ये देखिए, हमने लिया है तुलसी के कुछ पत्ते, 10-11 पत्ते हैं, अदरक के टुकड़े, काली मिर्च और लौंग। हम अदरक के टुकड़े, काली मिर्च और लौंग को कूट लेते हैं, अच्छे से कूट लेंगे। देखिए, हमने कूट लिया है अदरक, काली मिर्च और लौंग को। अब हम चाय में डाल देते हैं, या थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से हिला के डाल देते, कुछ भी ये वेस्ट ना हो। अब हम जो तुलसी के पत्ते हैं ना, इसको तोड़ के चाय में डाल देंगे। देखिए, पत्ते हमने तोड़ लिया है। अब हम चाय में डाल देते हैं, इसमें उबाल आने देते हैं, गैस को मीडियम कर देते हैं। देखिए, उबाल आ गया है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। अब गैस को मीडियम कर देते, चाय में उबाल आने देते हैं। देखिए, गैस को हमने मीडियम कर दिया है कि अच्छे से चाय अपना उबल जाए। थोड़ा चला देते हैं। देखिए, पहले गैस को फास्ट कर देंगे, उबाल अच्छे से आ जाए, फिर गैस को स्लो कर देंगे। 1 मिनट तक हमें उबालना है कि अपने तुलसी पत्ते और अदरक अच्छे से स्वाद चाय में ना अपना स्वाद अच्छे से आ जाए। देखिए, चाय अपना बन गया, अच्छे से उबाल आ गया है। अब गैस हम बंद कर देते हैं। अब हम चाय को चाय पुन्नी की मदद से कप में छान लेते हैं। देखिए, चाय अपनी बन गई है। यकीन मानिए, इस तरह अगर आप चाय बना के पियेंगे ना, सिर दर्द, जुकाम, खांसी ठीक हो जाएगा। हो रहा है, जब मौसम चेंज होता है तो जुकाम, खांसी हो ही जाता है। इस तरह आप चाय बनाइए, बच्चों को भी पिलाइए, खुद भी पीजिए। रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी।